जानवरों की इन फनी हरकतों को देखकर आप भी हंस पड़ोगे। सबसे पहले इस लड़की को देखो जो डोगेश भाई के पास आती है, तो डोगेश भाई दूर भागते हैं क्योंकि इनकी मम्मी ने बोला है इस लड़की से दूर रहना। अभी साला यही हरकतें मैं करता तो ये कुत्ता काट चुका होता। अब जरा इस बंदे को देखो जो इस गधे की आवाज में इस गधे को कुछ कहता है। फिर गधा, अरे बंदर भाई छोड़ दे मुझे, केला खा ले। अबे नहीं खाना, तेरी ये पैंट बड़ी मस्त